जोशांदा। हमदर्द का जोशांदा फ्लो नज़ला जुकाम और खांसी के लिए मुफीद है। मुनफसे बलगम एक्सपेक्टोरेंट है। नाक और हलक के वरम और खराश को रफा करता है। उमूमी मकदार खुराक, दिन में 2 मरतबा सुबह नाश्ता से पहले और रात सोते वक्त एक पैक के अजज़ा को 300 मिलीलीटर पानी में डालकर जोश दें। निस्फ 150 मिलीलीटर पानी रह जाने पर छान कर नीम गर्म हालत में पी लें।